esteemed guests and my beautiful audience, myself Anjali and myself Saviksha, we are delighted to extend our hearty welcome to everyone present here. On this day of national pride and honor, we are here to celebrate the 75th Republic Day of our India. Great Indian nation. Ek hai jaan hamari, dil ek hai jaan hamari, Hindustan hamara, hum iski shaan hai. Gantan Divas ki hardik shubhkamnaen. Good morning, honorable chief guest, respected director sir, principal ma'am and all the teacher. Let me introduce myself as Sivans Tripathi from class 9. I would like to start by wishing everyone a very happy Republic Day. And I want to express my gratitude to my teachers for providing me with this wonderful chance to speak on this wonderful day. Today, we are gathered here to commemorate our country's 75th Republic Day for all of us. This is a wonderful and significant event. It marks the day when the Constitution of India came into effect in 1950. This day transformed India into a newly formed republic and an independent country. It also reminds us of our freedom fighters' struggle and the value that our nation stands for: justice, liberty, equality and fraternity. The Constitution of India is the longest written constitution in the world. The time duration taken to draft Indian Constitution was 2 years, 11 months and 18 days. It was drafted by Dr. Bhimrao Ambedkar to establish the structure, procedure, power and duties of government institution and set out fundamental rights, directive principles and duties of citizen. As we celebrate this day, let us also acknowledge the progress India has made over the year and advancement in technology, medicine, science and exploration have put us on the world's map. However, our journey is not without challenges. We are a nation at a crossroad grappling with issue of poverty, inequality, environmental degradation and social injustice. These challenges call for collective action, innovation, commitment to the principle of our Constitution. Now, it's time to sum up the speech by the few lines. We Indians are very proud to celebrate Republic Day, protected by soldiers in border who never sway. Hear me. I just have few things to say. Hearing this, you may decide your own way. I hear the media flash news and end up in tears. Will there be more news on bomb blast? I fear. Thank you.
शहीदों से हम नहीं लेंगे, आजादी धरती शाम हो जाएगी। और यदि वीरों की पूजा हम नहीं करेंगे, यकीन मानो वीरता बांझ हो जाएगी। नमस्कार आदरणीय अतिथि महोदया, प्रबंधक महोदय, प्रधानाचार्य महोदया और सभी शिक्षकगण, आप सभी को मेरी तरफ से गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं श्वेता मौर्या कक्षा 10वीं की छात्रा हूँ और आज गणतंत्र दिवस के इस अवसर पर मैं आप सभी के समक्ष अपने भाव व्यक्त करना। आज 26 जनवरी के दिन हम यहाँ पर अपना 75वां गणतंत्र दिवस मनाने के लिए उपस्थित हुए हैं। 1950 में आज ही के दिन हमारा संविधान लागू हुआ था, वो संविधान जिसने हमारे देश को उसकी नैतिक पहचान प्रदान की, वो संविधान जो हमें हमारे अधिकारों से परिचित कराता है। आजाद तो हम 1947 में ही हो गए थे, पर स्वतंत्र हम तब हुए जब हमारे देश को उसका संविधान मिला। 1947 में आजादी के बाद तत्कालीन सरकार को लगा कि हमारे देश को एक संविधान की जरूरत है। Thank you.
मैं रेखा क्या सुबह सुबह शुरू हो गए पापा, कब छुटकारा मिलेगा इनसे पता नहीं। बेटा मेरे को चश्मा कहीं नहीं मिल रहा है, तू ही ढूंढ के दे देना। क्यों सुबह सुबह परेशान करते हो पापा, आप खुद ही ढूंढ लो ना। मेरा चश्मा यही तो रखा था, कहाँ गया, दिख नहीं रहा है, चश्मा कहाँ गया होगा। बेटा पापा आपने नाक में दम करके रखा है, क्यों परेशान करते रहते हो, अपना चश्मा कुछ संभाल के नहीं रख सकते। रोहन की मम्मी पापा का चश्मा ढूंढ के देना। तो पापा जी का रोज का रामायण है, एक दिन का थोड़ी ना है, तुम ही ढूंढ कर दो, मैं भोजन बना रही हूँ, मेरे पास टाइम नहीं है। और हाँ जल्दी ढूंढ कर दो, नहीं तो सामान इधर उधर कर देंगे, मेरा काम और भी बढ़ा देंगे। हे भगवान तुम ही कुछ करो इनका। अपना चश्मा इधर उधर रखकर सबको परेशान करते रहते हो आप। पापा ये सामने तो रखा है चश्मा, तुम सचमुच अंधे हो गए हो, ये लो। पापा पापा ये गणित मुझे नहीं आ रहा है, आप कर दो ना पापा। बेटा तू खुद ही कर ले, तू खुद करेगा तो ही सीखेगा, है ना, चल तू प्रयास कर। चल हाँ पापा। लगी तो नहीं ना बेटा? नहीं पापा मुझे नहीं लगी, मैं ठीक हूँ। और कैसे हो यार, सब खैरियत तो है ना? हाँ यार कट रही है जिंदगी जैसे तैसे। जैसे तैसे मतलब? पापा आप काटना बंद करोगे प्लीज। क्या बताऊ यार, ऑफिस में बॉस का टेंशन और घर में ये पापा ने परेशान करके रखा है, दिन भर बस खांसते रहते हैं, इनकी छोटी सी छोटी चीजों का ख्याल हमें रखना पड़ता है। अरे लेकिन तूने अभी तक इस मुसीबत को घर पर पाल कर क्यों रखा है? मतलब? अरे मतलब साफ साफ है यार, मैंने तो अपनी मुसीबत मतलब अपने माता पिता को कब से बाहर निकाल दिया। घर के बाहर मतलब? घर के बाहर मतलब वृद्धाश्रम में। अंकल अंकल वृद्धाश्रम मतलब क्या होता है? बेटा रोहन वृद्धाश्रम मतलब जहाँ बूढ़े लोगों को रखते हैं, जैसे कि तेरे दादाजी, तेरे पापा तेरे दादाजी से परेशान हैं, उन्हें वहाँ वृद्धाश्रम में छोड़कर आएंगे। मैंने भी अपने मम्मी पापा को वही रखा था। सही बात बताई यार तूने, ये बात मेरे दिमाग में क्यों नहीं आई यार पहले। मैं भी अब ऐसा ही करता हूँ, पिताजी को वृद्धाश्रम छोड़ के आता हूँ, परेशान करके रखा ही उन्होंने। अच्छा तो ठीक है यार चलता हूँ क्योंकि ऑफिस भी जाना है। ठीक है यार बाय, मिलते हैं। ओ जी सुनते हो, टिफिन तैयार है। और हाँ अब ऑफिस के लिए तैयार हो जाओ। बेटा रोहन स्कूल का टाइम हो गया है, तू भी तैयार हो जा और अपना टिफिन भी ले लेना। रोहन की मम्मी मेरा चश्मा कहाँ है, जरा ढूंढ के तो देना। अरे वही कहीं होगा देख लो। बेटा रोहन पापा का चश्मा ढूंढ के दो। पापा आपका रोज का ड्रामा है ये, लगता है आप सचमुच अंधे हो गए। ये सामने ही तो रखा है चश्मा, पता नहीं पापा आपसे कब छुटकारा मिलेगा,
आप जल्दी जल्दी बूढ़े हो जाओ, मैं भी आपको वृद्धाश्रम में छोड़ के आऊंगा। रोहन, ये क्या तरीका हुआ बड़ों से बात करने का? क्या तुम स्कूल में यही सब सीखते हो? स्कूल में नहीं पापा, मैं तो आपसे ही सीखा हूँ। पापा, मेरे जरा से गिरने पर आपको कितनी टेंशन हो गई? ये टेंशन मतलब आपका प्यार ही है ना पापा? तो बचपन में आपके पापा भी आपको ऐसे ही प्यार करते होंगे ना? बेटा रोहन, माता पिता के साथ ऐसा व्यवहार बिल्कुल नहीं करना चाहिए। माता पिता तो धरती के भगवान होते हैं, भगवान, उनका हमें आदर करना चाहिए। दादाजी, आप भी तो मेरे पापा के पापा हो, फिर भी वो आपका आदर क्यों नहीं करते? मेरे से गलती हो गई, मैं आपको वृद्धाश्रम रखते हैं। वतन की सर जमी से इश्को उल्फत हम भी रखते हैं, खटकती जो रहे दिलों में वो हसरत हम भी रखते हैं, हम भी रखते हैं। तो आइए देखते हैं इस संस्कृति की कुछ झलक। Thank you.
It was an amazing performance. Moving towards the end of our program, last but not the least, I would like to invite Jyotindra to recite a poem. आदरणीय अतिथिगण, प्रधानाचार्य महोदय, शिक्षकगण एवं मेरे प्यारे मित्रों, आज मैं आप सभी के समक्ष उर्दू के एक मशहूर कवि और समाजवाद आंदोलन के जनक और लोहिया जी के बड़े प्रिय मित्र शमसी मीनाई, स्वर्गीय शमसी मीनाई साहब ने राम पर बड़ी एक अद्भुत कविता कही है जिसे बड़े कम लोगों ने सुनी है, उसे मैं आज प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। मैं राम पर लिखूं मेरी हिम्मत नहीं है कुछ, मैं राम पर लिखूं मेरी हिम्मत नहीं है कुछ, तुलसी ने वाल्मीकि ने छोड़ा नहीं है कुछ, फिर ऐसा कोई खास कलमवर नहीं हूँ मैं, लेकिन वतन की खाक से बाहर नहीं हूँ मैं, लेकिन वतन की खाक से बाहर नहीं हूँ मैं, कोई पया में हक हो वो सब है मेरे लिए, कोई पया में हक हो वो सब है मेरे लिए, दुनिया का हर बुलंद अदब है मेरे लिए, वो राम जिसका नाम है जादू लिए हुए, वो राम जिसका नाम है जादू लिए हुए, लीला है जिसकी ओम की खुशबू लिए हुए, लीला है जिसकी ओम की खुशबू लिए हुए, अवतार बन के आई थी गैरत सबाब की, अवतार बन के आई थी गैरत सबाब की, भारत में सबसे पहली किरण इंकलाब की, भारत में सबसे पहली किरण इंकलाब की, मैं राम पर लिखूं मेरी हिम्मत नहीं है कुछ, तुलसी ने वाल्मीकि ने छोड़ा नहीं है कुछ, हर गांव जिसका सच का फरेरा ही बन गया, बनवास जिंदगी का सवेरा ही बन गया, एक तर्ज एक एक बात है हर खास आम से, मिलते हैं कैसे कैसे सबक हमको राम से, ऊंचा उठे तो फर्क न लाए सहूर में, कोई बड़े न ज्यादा गुरूर में, राम प्रतीक है इस बात की कि कोई व्यक्ति अपने अहंकार की सीमा को ना पार करे। एक शायर है अंसार कमली, उनकी गजल का एक शेर है, अपनी हद में रह के देना दान हो या दक्षिणा, वरना तुमको वक्त का रावण उठा ले जाएगा, कोई बड़े न हद से ज्यादा गुरूर में, कोई बड़े न हद से ज्यादा गुरूर में, जंगल में भी खिला तो रही फूल की महक, जंगल में भी खिला तो रही फूल की महक, गुदरी में रह के लाल की जाती नहीं चमक, गुदरी में रह के लाल की जाती नहीं चमक, दिल से कभी ये प्यार निकाला न जाएगा, दिल से कभी ये प्यार निकाला न जाएगा, माँ बाप का ख्याल कभी भी टाला न जाएगा, बेटा वही जो बाप की फरमान मान ले, शौहर वही जो लाज पे मरने की ठान ले, और बाप वो जो बेटों को लव कुश बना सके, और बाप वो जो बेटों को लव कुश बना सके, उनको जगत में जीने के सब गुण सिखा सके, उनको जगत में जीने के सब गुण सिखा सके, भाई जो चाहे भाई को तलवार की तरह, एक पुरुषार्थी के लिए एक योद्धा के लिए तलवार से बड़ी चीज कोई नहीं होती, इसलिए लक्ष्मण को कहा जाता है रामो में दक्षिणो बाहु, मैं राम की दक्षिण भुजा हूँ, ये लक्ष्मण का संकल्प है, और राम भी कहते हैं उनके मूर्छित होने पर, मेरो सब पुरुषार्थ थाको, मेरा सारा पुरुषार्थ थक गया, कैसे विपत्ति विदारण बंधु बाहु बिन करत भरोसो काको, जो विपत्ति को विदीर्ण कर देता था ऐसी दक्षिणी भुजा जैसा मेरा भाई मूर्छित पड़ा है, मेरा पुरुषार्थ किस काम का है, भाई जो चाहे भाई को तलवार की तरह, जर्नल जो रखे फौज को परिवार की तरह,
राजा वही गरीब से इंसाफ कर सके, राजा वही गरीब से इंसाफ कर सके, दल दल से जात पात से हर दम उबर सके, जो वर्ण भेद भाव के चक्कर को तोड़ दे, सबरी के बेर खा के जमाने को मोड़ दे, इंसान हक की राह में हर दम जमा रहे, ये बात फिर फिजूल की लश्कर बढ़ा रहे। हमें राम क्या सिखाते हैं, ईमान हो तो सोने का अंबार कुछ नहीं, हो आत्मबल तो लोहे के हथियार कुछ नहीं, हो आत्मबल तो लोहे के हथियार कुछ नहीं। बीच बीच में ये याद रखिए कि मैं शमसी मिनाई को सुना रहा हूँ। ये हिंदू मुसलमान के नाम पर लड़ने वाले लोग आज ये जान लें कि राम किसी एक धर्म किसी एक पार्टी का नहीं, जब तक मनुष्यता में आखिरी आदमी जीवित है राम आदर्श बनकर तब तक उपस्थित रहेंगे। रावण की मैन मान की हस्ती नहीं रही, रावण की मैन मान की हस्ती नहीं रही, रावण का कारोबार है फैला हुआ अभी, रावण का कारोबार है फैला हुआ अभी, छाया हर एक सिम जो अंधेरा घना हुआ, हिंदुस्तान आज है लंका बना हुआ, जो झूम से डरे वो उपासक हो राम का, सोने पे जान दे वो उपासक हो राम का, वो राम जिसने झूम की बुनियाद ढाई थी, जिसके भगत ने सोने की लंका जलाई थी, हर आदमी ये सोच जो हो सो हवास है, हर आदमी ये सोच जो हो सो हवास है, वो राम के करीब है रावण के पास है, लोगों को राम से जो मोहब्बत है आजकल, पूजा नहीं अमल की जरूरत है आजकल, मैं राम पर लिखूं मेरी हिम्मत नहीं है कुछ, तुलसी ने वाल्मीकि ने छोड़ा नहीं है कुछ, बोलो श्याम चंद्र की, श्याम चंद्र की। What a wonderful and energetic recitation, Jyotirao. We are glad to hear. सियाचिन का आसमान हूँ, मैं दुश्मन से नहीं डरता, मैं भारत का जवान। Without further ado, now I would like to request our chief guest. Respected ma'am, please say two few words. Beautiful good afternoon and happy Republic Day to everyone. Happy Republic Day. First of all, I just want to express my heartfelt gratitude towards Brijchandra Pandey ji and Nivedita ma'am for providing this opportunity to come here and see your performances. I think aap sab ke liye ek bar zordar taaliyan honi chahiye. इससे भी ज्यादा जोरदार होनी चाहिए, क्योंकि आप सब ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, बेशक वो आपकी पॉइंट थी, आपकी रेसिटेशन थी, आपकी स्किट थी या आपका डांस था, तो आप लोगों ने जो आज की प्रिपरेशन की थी वो सक्सेसफुल हुई, बिकॉज ऑब्वियसली टीचर्स आपके साथ लगे हुए थे काफी दिनों से, है ना, एडमिन स्टाफ आपके साथ लगा हुआ था, आपने काफी दिनों से तैयारी की और आज के दिन आपने परफॉर्म किया, और आपको देखने के लिए आपके साथ के जो दोस्त थे, आपकी टीचर्स थे और आपके पेरेंट्स थे, तो एक बार फिर से हम जोरदार तालियां बजाएंगे सब बच्चों के लिए। आपको लगा होगा ना ये मैम कहां से आई है ना, बच्चों को लग रहा है मैम कहां से आई है और मैम क्या बात करने वाली है। अच्छा आपने बताया सेल रेगुलेशंस, वेरी गुड, और कौन बताएगा मुझे
क्या होते हैं संविधान में? हाँ बताइए, लॉ, रूल्स, रेगुलेशंस और आपका पूरा का पूरा कंट्री चल रहा है ना रूल्स रेगुलेशन लॉ से, ओके? तो आपका स्कूल कौन से लॉ से चलता है? आपके स्कूल के रूल्स रेगुलेशंस क्या है? सबसे बड़ा रूल क्या है? जो वर्ड है वो छोटा वर्ड नहीं है, राइट? क्योंकि आप स्कूल में जो डिसिप्लिन फॉलो करते हो उसके अलावा आपकी लाइफ का भी डिसिप्लिन होना चाहिए। डिसिप्लिन होगा तभी तो चीजें सही से चलेंगी ना। आपको एक चीज सिखाऊंगी आज, तो मैं आपको बोरिंग वाला भाषण नहीं दूंगी, ऐसा भाषण दूंगी कि आप लोग याद रखेंगे। एक ही चीज सिखाऊंगी कि आपको अगर कोई भी काम करना है ना जिंदगी में, वो बेशक पढ़ाई से रिलेटेड है या कोई भी चीज से रिलेटेड है, आप उसको अच्छे से करो या तो मत करो। अगर आपको बोला जाता है ना कि यहाँ पे आके परफॉर्म करना है, तो आपको बहुत अच्छे से तैयारी करनी है। फिर उस तैयारी में थोड़ी बहुत कमी रह जाएगी, वो चलेगी, लेकिन हाफ हार्टेडली हम किसी काम को करते हैं ना आधे दिल से, मैं उसको नहीं मानती कि वो अच्छा है। मुझे लगता है या तो काम बहुत अच्छे से करना चाहिए या फिर काम को नहीं करना। हमारे थोड़ा सा समझा दीजिए। तो आज उनसे भी बात की जाएगी। एक्चुअली मैं पेरेंट्स की अगर बात बोलूँ ना, तो हम कमी पता है क्या है, हम सब पेरेंट्स बाय चांस बन जाते हैं, पेरेंटिंग होती ही नहीं है। तो वो पेरेंटिंग होनी भी कहीं ना कहीं बहुत इम्पोर्टेंट है, और क्या क्या चीजें हमें ध्यान रखनी चाहिए मैं उन लोगों से भी डिस्कस करूंगी। बट बिकॉज आप सब टीचर्स भी पेरेंट्स हो, तो आप लोगों को भी ये चीज ध्यान रखनी है कि कुछ चीजें, जैसे अभी आपने एग्जांपल दिया कि हम बच्चे को दे देते हैं सो दैट बच्चा खाना खा लेगा इसी बहाने, या बच्चा इसी बहाने होमवर्क कर लेगा, उसको लालच दे दिया। तो आपको इंसेंटिव्स भी जो बच्चों को बताने हैं ना, रिवॉर्ड्स भी अगर देने हैं, तो रिवॉर्ड्स भी आपका पॉजिटिव रिवॉर्ड होना चाहिए। कभी भी मोबाइल यूजेस हमारा पॉजिटिव रिवॉर्ड होना चाहिए कि तुम ये पढ़ाई कर लोगे तो तुम्हें मोबाइल देखने को मिलेगा। तो हमेशा रिवॉर्ड भी बच्चे को देना है ना, वो हमेशा बहुत पॉजिटिव होना चाहिए। बधाई एवं ढेर सारी शुभकामनाएं। आज का दिन हम सबके लिए गौरव और हर्ष का दिन है। वो दिन जिस दिन हमारे पूर्वजों के अथक संघर्ष और बलिदान से 75 साल पहले हमने एक लोकतांत्रिक गणराज्य के रूप में अपनी पहचान स्थापित की थी। एक ऐसी जमीन जहां हर नागरिक को, चाहे वो किसी भी धर्म, जात या भाषा का हो, समान न्याय, समानता, स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त हुआ। इस पावन अवसर पर हमें उन अनगिनत स्वतंत्रता सेनानियों को याद करना चाहिए जिनके हौसले और त्याग के बिना इस पावन स्वतंत्रता का सूर्योदय कभी न हो पाता। वो वीर सपूत जिन्होंने अंग्रेजों के सदियों के जुल्म के खिलाफ बगावत का बिगुल बजाया, जिन्होंने जेलों में यातनाएं सही, फांसी के तख्ते पर हंसते हंसते चढ़े और अपने प्राणों की आहुति देकर हमें यह अनमोल आजादी दिलाई। लेकिन आजादी मिलना ही काफी नहीं था, उसे सजोना भी अति आवश्यक था, और इसीलिए हमारे संविधान निर्माताओं ने वो दिव्य दस्तावेज रचा जिसने हमारे गणतंत्र को मजबूत आधार दिया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, राजेंद्र प्रसाद जैसे महापुरुषों की सूझबूझ और दूरदर्शिता ने हमें संविधान का वो प्रकाश स्तंभ दिया जो हमें लोकतंत्र के अंधकार से निकालकर न्याय, समानता, भाईचारे के उजाले में लाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, एक ऐसी दुनिया की कल्पना करें जहां हर एक आवाज मायने रखती है और हर नागरिक को अपना नेता चुनने का अधिकार है। एक ऐसी भूमि की कल्पना करें जहां हर किसी को बड़े सपने देखने और उन सपनों को पूरा करने के लिए अथक प्रयास करने का अधिकार है। गणतंत्र दिवस के लिए
सभी के लिए स्वतंत्रता, समानता और न्याय के सपने को साकार करने का प्रतीक है। इस प्रकार मेरे प्यारे दोस्तों, गणतंत्र के जादू के माध्यम से ही हम लोग सच्चे राजा और रानी हैं। छात्रों, विगत वर्ष हमारे देश के लिए गौरव से बड़ा हर्ष रहा जब देश ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के क्षेत्र पर उतरने वाला पहला देश बना। चंद्रयान 3 के बाद इसरो ने एक सौर मिशन भी शुरू किया। हाल ही में आदित्य L1 को सफलतापूर्वक हेलो ऑर्बिट में स्थापित किया गया। भारत की अध्यक्षता में दिल्ली में G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन एक अभूतपूर्व उपलब्धि रही। पिछले साल आयोजित एशियाई खेलों में हमने 107 पदकों के नए कीर्तिमान के साथ इतिहास रचा और एशियाई पैरा खेलों में हमने 111 पदक जीते। यह अत्यंत प्रसन्नता की बात है कि महिलाएं भी हमारे पदक तालिका में बहुत प्रभावशाली योगदान दे रही हैं। हमारे श्रेष्ठ खिलाड़ियों की सफलता से बच्चों को विभिन्न खेलों में भाग लेने के लिए प्रेरणा मिली है। अतः मैं विद्यालय प्रांगण में उपस्थित सभी अतिथियों का, सभी अभिभावकों का, सभी अध्यापकगण का एवं बच्चों का अभिवादन करते हुए अपने छात्रों के और अध्यापकगण से भारत के उज्ज्वल विकास की गाथा में उपयोगी भूमिका की कामना करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद। जय हिंद, जय भारत। We now put a close to this Republic Day celebration by requesting the woodland staff to come up on the stage to sing Vande Mataram. Let's go! Stop! Vande Vande Mataram Vande Mataram Sujala Sukhala Malaya Shitala Shashya Shyamala Mataram Vande आइए, सभी लोग आइए।